Good morning everyone, happy Wednesday. Oh, so we have made kaam karke gayi hai. My breakfast is all ready. I just have to make my tea and have my breakfast. It's 8:50 right now in the morning, so I'm just gonna grab my breakfast, have my chai, and simultaneously I'll start editing my yesterday's vlog. Girl, oh my god, while we were sleeping, both me and Harry, you know, got up suddenly because of the storm. It was so strong. It was very stormy aur itni hawa chal rahi thi, like could like hear the voice of the air flowing. Bahut scary tha. So yeah, hum dono hi exam se uth gaye, itni awaazein aa rahi thi. And then we checked the windows and everything, that everything is closed. Yeah, and yeah, it was quite scary storm yesterday. Anyways, abhi to mausam clear hai, but I was just watching the news. There are still possibilities of stormy weather in future. So stay safe, people. अपना ख्याल रखिए. स्टॉर्मी वेदर में बाहर मत जाइए. सो आज मैं आई एम अ लिटिल कंफ्यूज व्हाट वीडियो टू डू व्हाट नॉट टू डू, बिकॉज कल जो मैंने इंडियन हाउस वाइफ मेकअप लुक किया है, आई एम नॉट 100% सेटिस्फाइड विद दैट लुक बिकॉज आई फॉरगॉट काजल. बहुत सी लड़कियाँ काजल यूज़ करती हैं, आई डोंट यूज़ इट. आई एम अ लिटिल कंफ्यूज कि वो वीडियो डालूँ या ना डालूँ, बिकॉज अदरवाइज दैट वीडियो इज़ गुड, बट सिर्फ काजल की वजह से थोड़ा सा मेरा माइंड, लाइक आई एम गेटिंग डुअल माइंडेड. आई थिंक आई कैन लाइक डू अनदर वीडियो विद काजल. या तो एक और वीडियो कर सकती हूँ, बट या आई वॉन्ट डू लाइक अ सेलिब्रिटी इंस्पायर्ड मेकअप लुक, लाइक सोनम कपूर, मेहंदी लुक. But I still don't have 100% accessories which she's supporting. And her mehndi, I hope aaj deliver ho jaye. Agar aaj deliver ho jata hai, then I can start shooting that. Yeah, that's pretty much it. Baki is week ke liye mujhe zyada tension nahi hai videos ki, because I already like scheduled everything till Friday. Ab jo bhi mujhe kaam karna hai for next week karna hai. So yeah, bahut bhook lagi hai, so let's grab breakfast first. सो गाइज, तो आज जो मैं वीडियो करने वाली हूँ, जो अभी फ़िलहाल के लिए माइंड में है, इज़ अ DIY वीडियो. आई नो मैं ज़्यादा DIYs नहीं करती हूँ, बिकॉज नॉर्मली मैं DIYs यूज़ भी नहीं करती हूँ, बट लेटली आई एम यूजिंग एन अंडर आई मास्क. और आप लोगों ने भी नोट किया है कि मेरे अंडर आई डार्क सर्कल्स पहले से काफ़ी लाइट हैं, काफ़ी ज़्यादा हो गए थे. एंड आई विल मेक अ फुल वीडियो कि हाउ आई लाइटन देम अप. लाइक तीन चार पॉइंट्स हैं एंड वन पॉइंट इज़ द मास्क. सो आई एम जस्ट गोना शूट द DIY वीडियो फॉर दैट, और फिर एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगी टेलिंग यू अबाउट the under eye dark circles, like a full detailed review, because maine is topic pe do videos kiye hain, like how to hide your under eye dark circles. One is in English, one is in Hindi, but that's makeup. Aur mujhe bahut acha response mila hai dono hi videos mein, and those two videos actually helped my channel grow literally. Ab main aapko ye batana chahungi ki naturally like how you can, you know, make them light. I won't say that ki completely they'll go, they'll vanish, but definitely ab aap dekh sakte hain ki main jab sirf ek normal BB cream bhi lagati hu, mere dark circles utne obvious nahi lagte jitne pehle lagte the. So kafi had tak mujhe help kiya hai in cheezon ne jo main aap se share karne wali hu video mein. So yeah, I'm just gonna shoot the DIY video, and I'm so happy that I bought the tripod for phone, kyunki DIY videos mein DSLR se mujhe bahut mushkil lagta hai karna, but now I'll just shoot the DIY on phone, aur fir baki jo video hai main apna proper setup jo main karungi usme hi karungi, but I'm just gonna, you know, take shower and then I'll shoot. But before that I'm just gonna make the DIY pack, to wo main bana ke rakh lungi पहले ही. सो लेट्स गेट स्टार्ट विद द वीडियो. इट्स 11:15 राइट नाउ, तो आई थिंक 5-10 मिनट में मैं पैक बना दूंगी, एंड वो पैक मुझे फ्रिज में रखना है बिकॉज वो ठंडा होना चाहिए अप्लाई करने पे, तो मुझे थोड़ी देर फ्रिज में भी रखना है वो पैक, एंड फिर मैं नहाऊंगी एंड आई विल शूट द वीडियो.
का बहुत टाइम है. आई थिंक आई कैन शूट वन मोर वीडियो टुडे, बट अभी माइंड में बिल्कुल नहीं है कि क्या वीडियो करूँ क्या ना करूँ. सो उसके बारे में भी सोचना है अभी. सो फाइनली शॉट अ DIY फॉर द मास्क, अंड्राई मास्क. और अब मैं जा रही हूँ नहाने, एंड देन आई शूट द वीडियो फॉर माई डार्क सर्कल्स. सो एवरीवन जस्ट टुक शावर एंड बैक टू स्ट्रेट हेयर, और I'll just wait them to, you know, dry a little bit, and then I'll start shooting the video. First, I'll shoot the application part of the mask, and फिर उसके बाद थोड़ा सा makeup करके I'll be shooting the rest of the video, because I want to share more things which are related to dark circles. सिर्फ ऐसा ही नहीं मैं video बनाना चाहती कि भी एक mask बताया और that's it. You know, I want to give you the proper knowledge for the dark circles, and आप क्या कर सकते हैं उसके लिए. So yeah, and what worked for me, so वो भी मैं आपको बताऊँगी. And yeah, that's pretty much it. So अभी 12 भी नहीं बजे हैं. I watch Friends at 12 every day, so it's about to come, so I'm just gonna watch a few episodes. Like 2 episodes आते हैं 12 to 1, and 1 o'clock के बाद I'll start shooting the video. So before shooting the video, I thought of having something to eat, and जो भी मैंने DIY किया था उसमें मैंने potato juice use किया था. So potato, grated potato मेरे पास पड़ा था. So I thought of why not make a hash brown out of it. So it is grated potato with some pepper, salt. I am vegetarian, so I'm not using any egg. Instead of that, I am using maida. So maine sab mix kar liya hai, and I'm just gonna put some cheese as well in it, and then I'm just gonna make hash brown. I can bake it, but abhi bake karne ka tham cham nahi karna chahti, so I'm just gonna make it on pan. Isme maine cheese dal diya hai, and also thoda sa oregano dal diya hai. Oil is getting heated, so I'm just gonna make it. So agar aap वो मास्क बनाएंगे जो मैं बता रही हूँ, तो जो भी आपका लेफ्ट आउट पोटैटो है, ग्रेटेड पोटैटो, यू कैन मेक हैश ब्राउन, जैसे कि मैं बना रही हूँ. So that's my hash brown, and I'm just gonna have it with some tomato ketchup. Yeah. All right, everything is set up. Video setup के लिए सब तैयार है. My ring light is ready. So I'm just gonna bring the under eye mask, जो कि DIY मैंने prepare किया है. Shoot the video of the application of the mask, and then उसके बाद I'll just do my regular makeup and shoot the rest of the part of the video. So here I have the mask, so let's just shoot the video. Alright people, I just finished filming the DIY video, जिसमें मैंने बहुत सी information share की about dark circles, and yeah. अभी आई जस्ट आस्क्ड ऑन माई यूट्यूब पोल दैट व्हाट डू यू वांट टू सी इन मेकअप बेसिक सीरीज. तो बहुत से ऑप्शंस दिए थे मैंने, जैसे कि विंग्ड आईलाइनर, लिक्विड लिपस्टिक, हाउ टू प्रिवेंट ऑक्सीडेशन, एंड आई शैडोज, डूज एंड डोंट्स. तो काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए थे मैंने. तो अभी तक जो पोल, लाइक जो ऑप्शन सबसे आगे चल रहा है, लाइक जो कि एक्चुअली जीत रहा है, इज़ हाउ टू प्रिवेंट ऑक्सीडेशंस. बिकॉज हाउ टू प्रिवेंट ऑक्सीडेशन, बिकॉज मुझे बहुत सी क्वेरीज आती हैं, कॉमेंट्स आते हैं कि उनका जब वो फाउंडेशन लगाते हैं तो फाउंडेशन डार्क हो जाती है, उनके कलर से मैच नहीं करती है. सो इस तरह के बहुत से लोग क्वेश्चंस पूछते हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए. सो आई वांट टू गिव यू रियली गुड टिप्स अबाउट दीज थिंग्स. सो आई होप कि मैं आपकी क्वेरीज, आपके आंसर्स अच्छे से, लाइक उनका जवाब दे सकूं. सो या आई विल बी डूइंग अ Q&A सेशन, लाइक लाइव Q&A सेशन ऑन माय मेन चैनल एज वेल.
I'll be announcing कि मैं कब करूँगी, so stay tuned for that. But पहले उससे पहले मैं ये वीडियो एक बार शूट करना चाहती हूँ, क्योंकि जिनके भी जो भी कोई क्वेश्चंस हों, कोशिश करूँगी कि वो कवर हो जाए इन सब में. So I'm just gonna wash my face now because I need my bare skin to demonstrate exactly कि आप oxidation कैसे prevent कर सकते हैं. So I'm just gonna wash face. जबकि ज़्यादा मैंने कुछ लगाया नहीं है आज. I just have a BB cream on. That's Lotus BB cream, जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई थी, because मुझे इसकी ज़्यादा pigmentation नहीं लगी थी, मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं लगा था अपनी स्किन पे. I don't know whether आपको लग रहा है कि नहीं. हल्का सा ब्लश लगाया है, लिपस्टिक लगाई है. तो लिपस्टिक जो मैंने लगाई है, इट्स वेरी प्रिटी शेड. आई लव दिस शेड. दिस इज़ मैट हेज़ल लिप क्रेयॉन बाय शुगर एंड दिस इज़ Clear Underwood. बहुत प्यारा शेड है, वन ऑफ माई फेवरेट वन. एंड जस्ट डिड द आईब्रोज, दैट्स इट. सो यही मेरा नॉर्मल रूटीन रहता है अगर मैं घर पर मेकअप करती हूँ तो. सो सो एम जस्ट गोना वॉश माई फेस एंड आई एम जस्ट गोना स्टार्ट वर्किंग ऑन माई मेकअप बेसिक वीडियो लाइक सीरीज, हाउ टू प्रिवेंट ऑक्सीडेशन. सो गाइज, आई वॉज अबाउट टू शूट द सेकेंड वीडियो बट देर इज अ पावर कट. यस, इन्वर्टर तो है बट एक तो एसी नहीं चलेगा वहाँ का. एंड आई एम डाउटफुल कि जिस पॉइंट पे मैंने रिंग लाइट लगाई है दैट्स कनेक्टेड टू इन्वर्टर और नॉट. सो आई एम लिटिल डाउटफुल और सो आई थिंक आई हैव टू वेट अ लिटिल, क्योंकि अब आई रियली डोंट फील लाइक यूजिंग नेचुरल लाइट बिकॉज मुझे रिंग लाइट से इतनी अच्छी वीडियो क्वालिटी मिल रही है, लाइक लाइटिंग बहुत अच्छी मिल रही है, कि मेरा मन ही नहीं कर रहा कि अब मैं नेचुरल लाइट में शूट करूँ. मोर ओवर जब रिंग लाइट लगती है, लाइक व्हेन आई सेट अप, मुझे होता है मैं दो या तीन या चार वीडियोस शूट कर लूँ, बिकॉज इट्स सेटअप करना ही इज़ क्वाइट टाइम टेकिंग. एंड अगर मैं कर रही हूँ तो आई फील लाइक डूइंग टू थ्री वीडियोज़ टुगेदर रैदर देन जस्ट शूटिंग वन. सो आई एम जस्ट गोना वेट अ लिटल, क्योंकि सेटअप तो है ही. जैसे ही पावर वापस आएगी, लाइक इलेक्ट्रिसिटी विल बी बैक, I'll shoot again. I'll start shooting again. Also, I want to do some Insta videos as well, but अभी बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि कौन सी वीडियो करूँ Insta के लिए, because अलग से वीडियो पूरी शूट करनी पड़ेगी if I want to work for Insta as well. So I'm out of ideas. At least for now, I'm out of ideas. Yeah. So सोचती हूँ. So guys, just finished recording the second video for today. So I think I will wrap up now. और हिम्मत नहीं है रिकॉर्ड करने की, ना ही आइडियाज़ हैं अभी. I'll just wrap up everything and कल I have to go to Sanjana's. तो परसों ही होगा अब शूट जो होगा. And next week के लिए I have three videos stocked up already. Like I just have to edit them. तो yeah, feeling really happy. एम स्टॉक्ड अप. जून के लिए मुझे बहुत सी वीडियो स्टॉक अप करनी पड़ेंगी, बिकॉज जून विल बी लाइक रियली रियली हेक्टिक फॉर मी, रियली हेक्टिक, बिकॉज एज यू गाइस नो दैट इन स्टार्टिंग ऑफ जून आई हैव टू गो टू माई मॉम्स फॉर वीक और सो, एंड देन माई पेरेंट्स इन लॉ विल कम अगैन मोस्ट प्रॉबली हियर इन गुड़गांव. सो अगैन वीडियोज़ बनाना थोड़ा मुश्किल होगा. And also we're planning to go to somewhere. It's not, you know, it's not final yet, but family ke saath hi jana hai kahin, to again few days for that. And then I have my birthday in June, so yeah, that's that. Then that, and then Harry's like is having the week shut down or something like that. So we'll be going to Chandigarh that week. So June is like really hectic, so I really need to stock up videos for June. So yeah, dekhte hain main kya kar paungi kya nahi. And aap log mujhe help kar sakte hain for June videos, ki main किन किन टॉपिक्स पे वीडियोस करूँ, लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. अगर मेरे पास ऑलरेडी आइडियाज़ होंगे, आई कैन लेट दीज यू नो स्टॉक देम अप, आई कैन शूट एंड आई कैन स्टॉक देम अप फॉर लेटर ऑन. सो लेट मी नो. जून में थ्री वीडियोस अ वीक आई वॉन्ट बी प्रॉमिसिंग. मे बी शायद आपको एक वीडियो पर वीक ही मिले, मे बी, आई एम नॉट श्योर. आई ट्राई माई बेस्ट टू बी एज रेगुलर एज आई कैन, बट आई कॉन्ट प्रॉमिस विद यू गाइज. एनी वेज, आई एम जस्ट गोना रैप एवरीथिंग अप. ये कैमरा सेटअप भी उतारूँ, लाइटिंग उतारूँ, एंड देन आई विल सिट एंड रिलैक्स. ऑलरेडी चार बज चुके हैं, सो दैट्स इट फॉर द डे. सो गाइज,
feeling super tired and it's 4:30 right now and aaj lunch nahi kar payi main, but maine lunch timing ke aaspaas like around 2 I think hash brown khaya tha and I'm feeling quite filled right now and I think shaam ko I'm just gonna make tea and uske baad shayad main kuch kha lu. Ghar pe waise kuch snacking item bhi nahi padi hai. There's no bread aur bhi koi cheez nahi padi hai, sab lane wala hai. So grocery shopping bhi karni hai, pata nahi kab karungi. Anyways, I'm just gonna relax a bit now and फिर किचन का काम करेंगे, डिनर प्रिपरेशंस एंड स्टफ. या सो जस्ट गोना रिलैक्स नाउ. सो एवरीवन, आई वाज लाइंग फ्रॉम ऑलमोस्ट 1 आवर. आई वाज ट्राइंग टू टेक नैप बट मुझे नींद नहीं आई है. सो आई वाज जस्ट लाइंग वाचिंग सम यूट्यूब वीडियोस. या आई फील लाइक टायर्ड एंड स्लीपी बट मुझे नींद नहीं आई. एंड नाउ आई एम फीलिंग सुपर हंग्री बिकॉज लंच प्रॉपर आज मैंने नहीं किया. आई जस्ट हैड दैट हैश ब्राउन और अब भूख बहुत लग रही है. ओ माई गॉड, एंड आई डोंट नो व्हाट आई एम गोना ईट. मन तो मेरा पास्ता बना के पास्ता खाने का हो रहा है, बट द थिंग इज दैट आई डोंट इवन हैव वेजिटेबल्स टू पुट इन पास्ता. लाइक कैप्सिकम, टमाटर प्याज हैं, बट अकेले टमाटर प्याज से वो टेस्ट नहीं आएगा. आई डोंट नो, अकेले टमाटर प्याज से बना लूँ क्या? I don't know. I'll go in the kitchen and see what can I make for myself and फिर देखते हैं कि भूख बहुत लगी है. So last week, last week we got these roasted fox nuts. मखाने लाए थे. ये flavor आ गया था wasabi, but still they were good. Though I don't like the flavor wasabi, but they were still good. So मेरे पास ये unflavored pack पड़ा था, तो I thought of why not, you know, roast them by myself at home. So I tried to roast them. फिर मसाले डाले हैं. I don't know how it tastes, but yeah, I'm just gonna fill that box with these nuts now. I'm just gonna taste. I hope ये अच्छे roast बने हों, roasted बने हों. They're quite good. I like them. काफ़ी अच्छे बन गए. सो राइट नाउ आई एम जस्ट हैविंग माई चाय एंड आई एम हैविंग सम केक विद इट, ड्राई केक. और या थोड़ा सा ऐसे उलझुल उलझुल खा रही हूँ आज बिकॉज लंच प्रॉपर नहीं हुआ आज. सो पहले आई एट सम फोक्स नट्स जो कि हेल्दी थे. दे वर रोस्टेड एंड दे आर वेरी वेरी रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम, सो दोज वर हेल्दी. बट नाउ आई एम जस्ट गोना ईट द केक and have some chai with it. And अभी 6:30 होने वाले हैं. Once I'm done with my chai and this cake, I'm just gonna go to the kitchen and I'm just gonna make dal. I have leftover sabzi from tomorrow. I just make dal. Dinner preparation almost ho hi jayegi. Yeah, I think that's good enough for dinner. So guys, I am about to make dal. अब मैं बना रही हूँ मूंग की दाल, धुले मूंग. And yeah, सब्जी ऑलरेडी है, सो साथ में बस दाल बना रही हूँ. एंड या सोहाइज होम एंड मेरी दाल भी ऑलमोस्ट बन चुकी है. आई एम जस्ट वेटिंग फॉर द विसल. एंड या फिर तो सिर्फ फुलके बनाने हैं. सब्जी ऑलरेडी बनी हुई है एंड फाइनली हरी ब्रेड ले आए. आई एम सो ग्लैड दैट आई हैव ब्रेड इन माई हाउस. सो गाइज, आई एम अबाउट टू मेक डिनर. दाल बन चुकी है, सब्जी ऑलरेडी है, सो आई एम जस्ट गोइंग टू मेक सम चपातीज. सो लेट्स डू इट. Guys, I slept and I'm also about to sleep now and I'll have to go to Sanjana's place, so it will be a long hectic day. Bahut time baad I will be shooting for
the channel Latke Fatke. And yeah, so I just call it a day and I'll see you guys tomorrow. Bye.